ऑक्सीजन का यहाँ पर ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है हाइड्रोजन कंबाइंड जुड़ा हुआ है ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है तो एक ऑप्शन का -2 है तो 3 का कितना होगा ₹1 की -3 -6 बट जो ऊपर लिखा जाता है ऑप्शन का एक ऑप्शन का -2 4 ऑप्शन का कितना हो जाएगा -2 हो जाएगा तो ऊपर जो लिखा है तो ये हुआ ऑप्शन का सफाई आगे मैंने बताया अलग एग्जाम्पल कार्बन ऑक्साइड एक ऑक्सीजन था एक ऑक्सीजन था सुपर ऑक्सीजन एक ऑप्शन था आपके अंदर जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट होगी शुरू हो गई पर आपने मुझे कंपाउंड किया है आपने मुझे एक कंपाउंड किया है मुझे कैसे पता चलेगा कि ये ऑक्साइड है ये पेरोक्साइड है ऑक्साइड है पेरोक्साइड है कि बताऊंगा तो टाइम लगेगा आपको ये बताना है कि ऑक्सीजन यहाँ पर एक सिंपल सा पॉइंट है अपने माइंड में मॉलिक्यूल जीरो क्या होता है जीरो अंडा जैसे एग्जाम्पल हो इसके ऊपर का कार्य पता इसके ऊपर का नहीं इसका टोटल दोनों को मिला इसके ऊपर का कार्य पता इसके ऊपर का नहीं इसका कार्य टोटल दोनों को